देखिए आज ये पिज्जा बनेगा। घर में खोलने की कोशिश की गई है पर हुई नहीं, इसका चेक खराब हो गया है। इसको खोलने की कोशिश की है पर खुला नहीं, पर खुलेगा कहाँ से? यहाँ पेच लगे होते हैं इसमें। यही तो है, दिमाग इंसान काम नहीं करता है। घर पे ही कलाकारी कर लेते हैं लोग। घर की कलाकारी पड़ जाती है मैं भारी। लोग सोचते हैं बस ये 2 पेज खोल दो, हो गया काम। ये 2 पेज वाला काम नहीं है, इसलिए बिना नॉलेज के कोई भी काम ना करें। जब तक जिस बारे में ना पता हो उस बारे में नहीं काम करना चाहिए, नहीं तो नुकसान हो जाता है। देखो ब्रांडेड कंपनी का है, इसलिए अच्छी तरीके से चिपकाया गया है। लोकल होता तो ऐसा नहीं होता। इसमें भी जल्दीबाजी नहीं करना है, इसमें भी कनेक्शन है। ये देखो कनेक्शन, इसको भी आराम से। ये है FM का। हेलो, हाँ दुकान पर